महाशिव पुराण कथा परमपूज्य जी मिश्रा यांच्या अमृतवाणीतून दिनांक सव्वीस सहा दोन हजार पंचवीस ते दोन सात दोन हजार पंचवीस अध्यक्ष विशाल भाऊ संचिती ठिकाण लाडगाव चौफुली वैजापूर देहा चीज अल्ती अब ये शरीर जो मिला वो के लिए ही तो मिला भजन के लिए ही तो मिला सत्कर्म करने के लिए मिला पूर्व में ना जाने कौन सा अच्छा काम किया था जो आज भगवान ने भर पेट भोजन दिया राजसी ठाट दिया वैभव दिया धन दिया दौलत दी संपदा दी सत्ता दी नाम दी शौरत दी इज्जत दी घर में संतान दी दि, वैभव दिया वंश दिया यह पूर्व का कोई कर्म करा होगा नहीं तो तुम्हारे नाम के तो कितने पैदा हुए तुम्हारे साथ में ना जाने कितने पैदा हुए एक ही हॉस्पिटल में कितने बच्चे उसी तारीख को उसी तिथि को उसी पल में उसी घड़ी में कितने पैदा होते क्या सब करोड़पति बन जाते क्या सबका नाम चल जाता नहीं तुम्हारे पूर्व में तुमने, तुमने कुछ अच्छा कर्म करा था तो आज बाबा ने दिया है आज कर कर जाओगे फिर बाबा दे देगा और फिर कर कर जाओगे फिर दे देगा फिर तो एक ही नाम राम सिंह राम सिंह राम सिंह नाम पेड है भानु प्रताप भानु प्रताप भानु प्रताप ढेर पंद्रह तारीख को जितने, लिया, तो जितने, लिया, जितने जन्म लिए पंद्रह तो ढेर सारे जन्म लिए नौ बज के पंद्रह मिनट पर जितने जन्मा होंगे नौ पंद्रह से ना जाने कितने करोड़ बच्चे जन्मा होंगे कितने लाखों जन्म जन्मा होंगे पर तुम्हारे ऊपर शिव की कृपा हुई है तो मतलब कहीं ना कहीं तुम्हारा पूर्व का ये पिछले जन्म के अच्छे कर्मों के कारण ये फल मिला सही पिछले जन्म के अच्छे कर्मों के ये पूर्व का कर्म अच्छा था अच्छी पत्नी मिल गई अच्छा पति मिल गया अच्छे बच्चे मिल गए अच्छा कुटुंब मिल गया एक भी गड़बड़ निकल जाता तो हालत खराब हो जाती बनाने के लिए अच्छे मिस्त्री की जरूरत होती है और घर के लिए अच्छी स्त्री की जरूरत होती है मिस्त्री गड़बड़ निकल जाए तो छत पे पानी भर देता है और स्त्री गड़बड़ निकल जाए तो मुंह खुल ही देता है बहुत ध्यान देने वाला महाशिवपुराण कथा परम पूज्य प्रदीप जी मिश्रा हैं अमृतवाणीत ठिकाण लाड़गाव चौफुली वैजापुर दिनांक सवीस सहा दोन हजार दोन सात दोन हजार पंचवीस स्वागत उत्सुक मंजरी गाडे पाटील उपसभापती खरेदी विक्री संघ वैजापूर मेसो अश्विनी अमोल गायकवाड मेरी शादी दो हजार सोळा मे होई पर मेरे आसंतान का सुख नहीं नाही गर्भ वाला खेल भी जाता था तो संतान पंद्रह दिन दिन एक महीना रहकर जाती सारे इलाज करवाए डॉक्टरों को भी पूछा। आई वी के लिए बोला फिर भी बच्चा नहीं तब आखिरी में आस्था चैनल पर शिव महापुराण की कथा सुनना चालू करी और दो हजार बाबीस की तर्पण शिव महापुराण की कथा को उस दिन महाशिवपुराण कथा परमपूज्य प्रदीपजी मिश्रा यांच्या अमृतवाणीतून दिनांक सव्वीस सहा ते दोन हजार सात दोन हजार पंचवीसपर्यंत ठिकाण लाडगाव चौपली वैजापूर स्वागतोत्सुक हॉटेल महालक्ष्मी सुभाषराव पाटील हगवणे